इस जानवर को मारने के लिए सरकार ने आर्मी भेज दी, लेकिन आखिर सरकार को इससे इतना डर क्यों लग रहा था? दरअसल ये है स्टोड, जो साइज में तो छोटा सा होता है लेकिन शिकार करने में नंबर 1 होता है। और एक दिन ऐसा ही एक स्टोड गलती से तैरकर न्यूजीलैंड के एक आइलैंड पर चला गया, जिसकी खबर मिलते ही सरकारी लोगों का दिमाग हिल गया, क्योंकि उस आइलैंड पर ऐसी स्पीशीज रहती थी जो विलुप्ति की कगार पर थी, और अगर स्टोड उनका शिकार कर देता तो वो दुनिया से ही विलुप्त हो जाती। इसीलिए उसे मारने के लिए सरकार ने हेलीकॉप्टर्स, बोट, सोल्जर्स, डॉग्स, एक्सपर्ट्स वगैरह को उस आइलैंड पर भेजा, लेकिन इतनी टेक्नोलॉजी के बाद भी इंसान उस स्टोड का कुछ नहीं उखाड़ पाए। फिर 8 महीनों तक दिन रात लगातार ये सर्च ऑपरेशन चलता रहा, जिसमें लगभग $5 लाख खर्च हो गए, और तब जाकर ये मिशन पूरा